मैं भी जा रहा था पाटा साहिब, तो जाते हुए मुझे एक बहुत अमेजिंग पर्सनैलिटी मिले हैं। नो डाउट लिटरली अमेजिंग, ऐसे शायद इंडिया में बहुत कम लोग होते हैं और मैं आपको मिलवाने वाला हूँ उन्हीं एक लाजवाब पर्सनैलिटी से। तो ये है हमारे भाई साहब। ही इज़ ट्रैवलिंग फ्रॉम तमिलनाडु to all India. Tamil Nadu to all India. He is traveling on his bicycle only. Oh, wait. See, guys, he is the man of the day, and he is traveling from Tamil Nadu to whole India on his bicycle only. तो सर अभी आप कहाँ से स्टार्ट किया आपने? Sir, April 1. अप्रैल 1 से? April 1 start and finish 1 year plan and 3 months, 100 days complete. 100 days. Today is your 100 day. 100 days complete. So guys, today he's like completed his 100 day journey और इन्होंने 1 अप्रैल से स्टार्ट किया था, वो भी तमिलनाडु से। एंड फॉर 100 day completion he is giving me the chocolate. Thank you very much for this. Thank you. So आप अभी कहाँ से आ रहे हैं? ये तमिलनाडु नहीं, इधर डिसाइड शिमला अच्छा, अभी आप शिमला से आ रहे हैं, तो आपने क्या क्या कवर कर लिया अभी तक? and 40 days 40 state complete. 40 states complete. तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, गोवा, महाराष्ट्र and गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब and जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश. This is amazing. तो अभी आप लेह लद्दाख, स्पीति वैली सब कंप्लीट, सब फिनिश। और देखिए गाइस, सब कुछ फिनिश कर चुके हैं और अभी ये वापस जा रहे हैं तमिलनाडु। और मुझे मिले भी बस देहरादून के पास में विकास नगर के, तो मैं तुरंत गाड़ी पलट कर आए और सर से बात करने लगे। सच में ये अमेजिंग चीज़ है। ओह नाइस। तो आप देख सकते हैं गाइस, पूरा बाइसिकल पे पूरा कवर कर रहे हैं होल इंडिया। जो लोग सोचते हैं सिर्फ सपनों में, पूरा उन्होंने, भारत का झंडा भी है सर के पास। और ये देखिए कि पूरा यहाँ से ये लेह लद्दाख, नेपाल सब कुछ कर रहे हैं। और देखिए सबसे ज़रूरी चीज़, अवॉइड प्लास्टिक, सेव वाटर, ये इनका थीम है पूरी इस जर्नी का। और सच में ये तो आज मज़ा आ गया सर से मिलकर। अभी कहाँ जाएंगे यहाँ से? नेपाल, भूटान, सिक्किम, भूटान, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर। वापसी कब है? एंड बांग्लादेश, वेस्ट बंगाल। ओके, कोलकाता, होल ईयर, ऑल इंडिया। ओके, ऑल इंडिया प्लस नेपाल, भूटान, 2 countries एंड बांग्लादेश, 3 countries. 3 countries also. Amazing. What's your good name? शिव प्रकाश. शिव प्रकाश। तो ही इज़ शिव प्रकाश फ्रॉम तमिलनाडु। और ये इतना सब कवर कर रहे हैं, सच में देख के बहुत अच्छा लगा। इट्स वेरी इंस्पायरिंग फॉर एवरीवन जो इतने ज़्यादा एडवेंचरस लोग हैं। तो ये शिव प्रकाश जी बहुत एक एडवेंचरस पर्सन है। और यहाँ पे इनका दिस पीपल सपोर्टिंग, ये सपोर्ट भी कर रहे हैं, एक बहुत अच्छी कॉल को सपोर्ट कर रहे हैं। सेव वाटर, अवॉइड प्लास्टिक, सेव वाटर। तो अगर आप हेल्प करना चाहें, आप ये QR कोड पे आप ज़रूर इनको कर सकते हैं।
फर्क है। तो यहाँ उत्तराखंड लगता है और आप आसन बैराज पार करेंगे, उधर से आपका सिरमौर स्टार्ट हो जाता है, हिमाचल प्रदेश। तो एक जो बोले सो निहाल, सत श्री अकाल। श्री वाहेगुरु जी दा खालसा, श्री वाहेगुरु जी दी फतेह। सो दोस्तों, मैं आज आया हूँ पाटा साहिब गुरुद्वारा। बहुत फेमस गुरुद्वारा है जो कि सिखों के 10वें गुरु श्री गुरु गोविंद साहिब जी की याद में बनाया हुआ है। वो यहाँ पर आए थे, तो आज ये बहुत सुंदर गुरुद्वारा है। और दर्शन करने के बाद सच में भी मैंने दर्शन किए। अंदर मैंने वीडियो नहीं बनाया क्योंकि अलाउड नहीं था, तो थोड़ा हम लोगों को ये चीज़ों का पालन करना चाहिए। जहाँ पे जो चीज़ मना है तो आप वहाँ पे वीडियोग्राफी या फ़ोटोग्राफी ना करें। तो मैंने नहीं की, अवॉइड किया। तो अभी मैं बाहर हूँ, बाहर से मैं दर्शन करने के बाद और लंगर छकने के बाद वीडियो बना रहा हूँ, आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। और ये गुरुद्वारा यमुना जी के बिल्कुल किनारे पर बसा हुआ है, जो बहुत ही अद्भुत है। और यहाँ की शांति तो अलग ही रहती है। जब आप गुरुद्वारे में जाते हैं तो शांति तो बहुत मिलती है, बहुत सुकून मिला। सच में बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे। अभी लंगर भी छका है और लंगर में भी खाते हुए वीडियो बनाना अच्छा नहीं लगता जब, तो इसलिए मैंने अवॉइड किया। अच्छा भी नहीं लगता और करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि आप जब अच्छे स्थान पर हो। तो इसलिए बाहर से ही वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि बाहर ही अलाउड है। तो मैंने दर्शन किए, मुझे सच में बहुत अच्छा लगा। मैं कहता हूँ कि वाहेगुरु जी की कृपा सब पर बनी रहे, सबका अच्छा हो। और आप यहाँ ज़रूर आएँ, जब भी आएँ पाटा साहिब, ये गुरुद्वारे में सच में ज़रूर।